अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आप जो देख रहे हैं ये आइस बॉक्स बोलते हैं इसको। पीपीआर वैक्सीनेशन हमने बताया था आपको, वीडियो आने वाला है तो ये वीडियो आ चुका है। पीपीआर को आइस बॉक्स में रखा जाता है क्योंकि उसकी ख़राब ना हो पावे, तो इसको हम जो है बर्फ़ में रखते हैं। पीपीआर को बर्फ़ में ही रखा जाता है क्योंकि दवा का असर जो है ख़त्म हो जाता है अगर बर्फ़ में नहीं रखते हैं। अभी जो देख रहे हैं आप पीपीआर वैक्सीनेशन, बड़ी और छोटी बाइल जो होती है वो मेन दवा होती है, और वो साइड वाली जो होती है बड़ी वाली बोतल वो पानी होता है। हमको करना क्या है, इसमें से थोड़ा सा पानी भर के छोटी वाली बोतल में मिक्स कर लेना है। छोटी वाली बोतल में मिक्स करके उसको सारे को भर लेना है। अभी देखिए हम बताएंगे इसमें, ये देखो बड़ी बोतल में से हम निकालेंगे 5 ml। 5 ml भर रहे हैं, देखो दोस्तों 5 ml देखो हो गया। ये 5 ml हमने भर के इसमें छोटी वाली वैक्सीनेशन की शीशी में इसको पुश कर देना है। ये देखो पुश करके इसको अच्छे से मिला के मिक्स करके दोबारा इसमें छोटी वाली में से भर के दोबारा बड़ी वाली में भर देना है। उसका जो है 100 जानवरों का हमारा पीपीआर वैक्सीनेशन कंप्लीट होता है। तो ये देखो हमारा 100 जानवरों का रेडी हो चुका है। अब इसको अच्छे से मिला लेंगे। ये मिक्स हो गया। ये 100 जानवरों की हमारी जो है डोज तैयार हो चुकी है। ये देखो छोटी वाली खाली हो गई है बिल्कुल। अभी जो है बड़ा वाला जो पानी था उसमें सारी दवा मिक्स हो चुकी है, जो 100 जानवरों के लिए अभी कंप्लीट है। ये देखो 100 जानवरों के लिए ये लगाने के लिए बेटर है। अभी इसको हम बॉक्स में रख देंगे दोबारा से अच्छे से। अब हमको जितनी ज़रूरत है उतनी निकालेंगे इसमें से। ये देखो 5 ml भर लेते हैं इसमें जानवरों को लगाने के लिए, तो 5 ml हम इसमें से भर रहे हैं। देखो दोस्तों 5 ml भर के हमको करना क्या है, हमको वैक्सीनेशन करना है। किस तरीके से लगाना है इसकी शेड्यूल पूरी बता देंगे इसमें। हमको जो जानवर लगाना है वो सबकोटेनियस लगाना है, सबकट बोलते हैं उसको। खाल में देना है, चमड़ी के अंदर। तो ये देखो हमने चमड़ी पकड़ी है। ये जगह हमने क्यों चुनी है दोस्तों, ये सबसे बेटर जगह होती है। जानवर की वैक्सीनेशन पीपीआर करते हैं तो हम पीपीआर करने के बाद हमको मसलना होता है, तो इसमें मसलने की कोई ज़रूरत नहीं रहती है। इस जगह पे इस पे मसलने की कोई ज़रूरत नहीं रहती है क्योंकि ये पैर वाला हिस्सा रहता है, पैर साइड से रहता है, तो उसकी रबिंग अपने आप होती रहती है। तो इस जगह पे हमको ज़्यादा आसानी रहती है वैक्सीनेशन करने की। तो जब भी करें वैक्सीनेशन पैर की साइड से करें, बहुत ही अच्छा होता है दोस्तों। तो इसलिए पैर की साइड से वैक्सीनेशन अच्छा रहता है। आपको साइड से करने में थोड़ा आसानी भी रहेगी और पूरी जानकारी भी, नॉलेज भी हो जाएगी थोड़ी थोड़ी करके। कोई दिक्कत नहीं है। अभी हम वीडियो देते रहेंगे आपको इंशाल्लाह, कोई दिक्कत नहीं है। पीपीआर का वैक्सीनेशन करा गया था तो अभी डाल देते हैं हम इंशाल्लाह आज। तो ये देख लो भाईजान, ये पीपीआर कंप्लीट हो रहा है अभी। इंशाल्लाह फिर मिलते हैं भाईजान। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।